बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आजकल मौसम तेज़ी के साथ तब्दील हो रहा है। विंटर की आमद हो रही है, ठंडी हवाएं भी चलना शुरू हो चुकी हैं। इसीलिए हर तीसरा या चौथा शख्स खांसी और फ्लू में मुब्तला नज़र आता है। अगर आपको भी बलगमी खांसी है, चेस्ट पे बलगम जमी हुई है, जिसे हम खड़कने वाली खांसी कहते हैं, तो आप भी ये फार्मूला ज़रूर करें। इंशाल्लाह आपको मुकम्मल आराम आ जाएगा। आपने करना क्या है, एक मुट्ठी काले भुने हुए चने रात सोते वक्त खाएं और उसके बाद एक गिलास नीम गर्म दूध पी लें। इंशाल्लाह सुबह तक आपको अफाका होना शुरू हो जाएगा। आपके चेस्ट से बलगम भी खारिज होगा और आपकी खांसी भी ठीक हो जाएगी। और इसकी वजह से अगर आपका सांस फूल रहा होगा, उससे भी आपको आराम